गांव में दो दोस्त थे जिसमें एक डॉग था और एक छोटा बच्चा। और फिर जब छोटा बच्चा स्कूल जाता तो डॉग उसको स्कूल लेते जाता, और जब एक दिन बच्चा घर नहीं आया तो डॉग गेट के पास इंतजार कर रहा था। फिर छोटा बच्चा एक सुनसान जगह पर चला गया था और डॉग भी उसको ढूंढने में कहीं गुम हो गया। फिर एक दिन दोनों मिले और साथ में गाँव गए, और फिर गाँव वालों ने देखकर बहुत खुश हो गए। गाँव में दो दोस्त थे जिसमें एक डॉग था और एक छोटा बच्चा। और फिर जब छोटा बच्चा स्कूल जाता तो डॉग उसको स्कूल लेते जाता, और जब एक दिन बच्चा घर नहीं आया तो डॉग गेट के पास इंतजार कर रहा था। फिर छोटा बच्चा एक सुनसान जगह पर चला गया था और डॉग भी उसको ढूंढने में कहीं गुम हो गया। फिर एक दिन दोनों मिले और साथ में गाँव गए, और फिर गाँव वालों ने देखकर बहुत खुश हो गए।